अरे रुक जाओ, है मैं अपनी शक्ल देख कर तो जाओ। अरे ये देखो, मैंने तोड़ दिया। मैंने अपनी शक्ल देख ली, हर वक्त मेरे पीछे लगी रहती हो। अरे मैंने अपनी बीवी का दिल दुखा दिया। अब बेचारी मेरे बारे में क्या सोचेगी। आज तो मैं इसके लिए कुछ करके रहूंगा। मैं इसे नाराज नहीं होने दूंगा। मैंने उसका कहना तोड़ दिया। आज मैं उसके लिए लकड़ का एक ऐसा आईना बनाऊंगा जिसे देखकर वो बहुत खुश हो जाएगी। लेकिन यार दोस्तों, हम गरीब हैं, हम बाजार से आईना नहीं खरीद सकते, इसलिए हम लकड़ का बनाते हैं। लेकिन हमें कोई सपोर्ट भी नहीं करता, कोई हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं करता। प्लीज आप लोग हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बस एक बटन ही तो दबाना है। चलो अब ये है ना तैयार हो गया। अभी मैं अपनी बीवी को देख कर आता हूँ। ये लो कस्तूरी तुम्हारे लिए है।